आपका नाम सर? अंकुश शर्मा सर। अंकुश शर्मा जी, तो आप को क्या तकलीफ़ थी और क्या आपको इलाज दिया और क्या आपका एक्सपीरियंस हुआ, ज़रा बताएंगे आप अपना? सर मुझे 11 दिन हो गया आज यहाँ एम्स में आए हुए। हाँ जी। और मैं 11 दिन से अपनी खांसी और नींद न आने की तकलीफ से बहुत ज़्यादा बीमार था। अच्छा। मगर रात सर ने मुझे ये एक्यूप्रेशर के कुछ पॉइंट हाँ। दिए, जिसकी वजह से मुझे बहुत आसानी से नींद भी आई। अच्छा। मेरी खांसी में भी बहुत आराम मिला और मैं आराम से रात भर सो भी पाया। 11 दिन बाद आप सोए? जी सर, 11 दिन बाद सो पाया हूँ। और कोई आपको दवाई दी? दवाई नहीं, मुझे कोई दवाई नहीं दी सर ने। बस ये एक्यूप्रेशर के पॉइंट दिए, हाँ हाँ हाँ। जिनसे मुझे आराम हुआ हाँ। और मैं बहुत आसानी से सो पाया। और तो एक जल नीति बताई, हाँ। जिससे बहुत ज़्यादा आराम मिला। खांसी और बलगम भी काफ़ी निकला उससे मेरा। बलगम निकला ना? जी सर। तो वही आपका नींद नहीं आने का कारण था, तो वो आपको अभी फ़ायदा हो गया। तो आपको खुशी है ना कि यहाँ पे बिना? बिल्कुल सर, मुझे बहुत खुशी है। बस यही हम भी दुआ करते हैं कि आप भी खुश रहो और आगे के लिए आप अपना इलाज ये कर सकते हैं ना घर पे, जो मैंने बताया। बिल्कुल कर सकता हूँ। इसमें कोई खर्चा तो है नहीं, कोई खर्चा नहीं, कोई टेस्ट नहीं है, कोई दवाई नहीं है। बहुत ईजी आपको है। नाक पे रख के अपना गिलास को पानी का हल्का गर्म और नमक वाला, जी सर। आपने स्पीड को बाहर फेंका और वो तुरंत आपका का सारा कफ निकलना शुरू हो गया। आधे घंटा 20 मिनट थोड़ा ट्राई किया आपने, जी सर। तो उससे आपको जो लाभ मिला आपने देखा, 11 दिन के बाद नींद आ गई। 11 दिन के बाद नींद आई। तो आपकी मिसेज भी बहुत खुश है। जी। तो ये आपका क्या एक्सपीरियंस लगा जी? सर मुझे तो बहुत अच्छा लगा कि मेरे हस्बैंड 11 दिन बाद सोए। अदरवाइज वो तो सोते नहीं थे और मैं भी नहीं सोती थी। और बहुत छोटा नुस्खा था जिससे इतना आराम पड़ा, सारा कफ निकल गया। ये आपकी खुशी बता रही है, वो खुश तो है ही है, लेकिन आपकी खुशी बता रही है कि बिल्कुल। थैंक यू सर। थैंक यू।